लोग कहते हैं एसी मैकेनिक का काम क्या ही मुश्किल होगा, पर हकीकत ये है 50 डिग्री की धूप, छत पर आउटडोर, रात के 2 बजे इमरजेंसी कॉल, हाथ में टूल, दिमाग में वायरिंग और दिल में सिर्फ एक जिम्मेदारी, कस्टमर का कंफर्ट। बस 5 मिनट का काम है भाई, पर वो 5 मिनट 10 साल के एक्सपीरियंस से बनते हैं। पसीना, रिस्क, प्रेशर, फिर भी काम रुकता नहीं, क्योंकि एसी टेक्नीशियन सिर्फ एसी रिपेयर नहीं करता, सुकून वापस लाता है।